पहले कि मैं किसी भी संदेश की शुरुआत करूं, I always make it clear, मैं हमेशा साफ कहता हूं, that we are in a new time now, कि अब हम नए समय में हैं, we are not in the time of rapture, हम स्वर्ग ग्रहण के समय में नहीं हैं, we are not in the time of tribulation, हम महासंकट काल के समय में भी नहीं we हैं, are not in the time of doom and gloom, और हम नाश विनाश वाले समय में नहीं हैं, not in perilous times, या संकट वाले समयों में नहीं हैं, not in the last days, हम अंतिम दिनों में भी नहीं हैं, amen, amen. In fact, you are entering into the most exciting time. इसके बजाय आप ऐसे समय में प्रवेश कर रहे हैं जो बहुत ही प्रोत्साहन से भरा हुआ है. To be alive as a believer. कि आप विश्वासु होकर इस धरती पर जिएं. Amen. Amen. Is the most exciting time we are living in. हम जिस समय में अब जी रहे हैं वो हमारे लिए बहुत ही प्रोत्साहन भरा हुआ समय है. And during many of my messages. और मेरे बहुत सारे संदेशों के दौरान. I told you how to see the scriptures. मैंने आपको बताया है कि किस नजर से हमें वचन देखना है. If you don't see the timeline. यदि आप परमेश्वर की समय कालिका को नहीं देखते हैं. Then you will miss many things. तो बहुत सी बातों को आप खो देंगे. If you let Holy Spirit to teach you, पर यदि आप पवित्र आत्मा को अनुमति दें कि वो आपको सिखाए, He will open your eyes, तो वो आपकी आँखों को खोलेगा, and you will see, और आप देख पाएंगे, the timeline, कि परमेश्वर का समय क्या है, and if you read Paul's epistles, और यदि आप पौलुस की पत्री पढ़ें, you will see, तो आप देखेंगे, that he always divides our life into the past, present, and future, कि वो हमेशा अपने जीवन का विभाजन भूतकाल, वर्तमान और भविष्यकाल में करता है. Last time I shared with you Ephesians 2:2. और पिछली बार मैंने आपको बताया एफिसियों की किताब 2:2 and there are many scriptures और बहुत सारे ऐसे वचन हैं so you must know what to see इसलिए बहुत जरूरी है कि हम क्या देखें and what you shouldn't see और हमें क्या नहीं देखना चाहिए so many are pulling the past and making you to live in the present तो बहुत से लोग हैं जो गुजरे कल की बातें आज वर्तमान में लेकर आ रहे हैं and they are pulling you from the present and taking you into the past और वर्तमान से आपको चुराकर आपको भूतकाल में लेकर जा रहे हैं और They are taking you into the future. या तो फिर आपको भविष्य में लेकर जाते हैं. These events are true. ये जो घटनाएं हैं वो सच हैं. But where are we today? पर हम किस समय कालिका में खड़े हैं? And God goes according to His timeline. और परमेश्वर अपने समय के अनुसार काम करता है. Not according to the world's timeline. दुनिया के समय कालिका के हिसाब से नहीं. He created time. परमेश्वर ने समय को बनाया है. Amen. He is not in time. परमेश्वर समय में He created time. पर उसने समय बनाया है. And if you read the Bible carefully. You will see at the right time things happened. सही समय में सब कुछ बातें हुई. At the right time Jesus came. सही समय में यीशु आए. Amen. At the right time Jesus died. और सही समय में यीशु ने अपनी जान दी. Even the Garden of Gethsemane. और गेथसेमनी के गार्डन में. Jesus said. यीशु ने कहा. The time is up. कि समय हो चुका है. They have come to catch me. कि वो मुझे पकड़ने आए हैं. He knew the timing. तो यीशु समय That means he was knowledgeable of the time of God. Many times he spoke about time. In the wedding of Cana, he said, My time is not come. See, from this you can clearly see how he was walking according to the timeline of God. But today's preachers have not seen that. Amen. They pull you into the past or they'll bring the future event to the present and make you to live a life of fear which has not yet happened. Why do you want to live in fear now? See, that's why we need to be very careful. This is a very big message. But we cannot now let me go into this most important message and you know I was studying James third chapter 1-12 this is a powerful passage in almost all the chapters James spoke about tongue mouth and speech That you know that's so powerful. So we have to study that. Now, before we go there, let me give you some bit of introduction. In Proverbs 18:21, we have a powerful passage. Death and life are in the power of your tongue.
जबान के वश में है। You know, have you ever realized your tongue is a small member? क्या आपने ये बात का एहसास रखा है कि आपकी जो जबान है वो बहुत ही आपके शरीर का छोटा सदस्य है। But it's the most powerful. पर ये बहुत ही ज्यादा सामर्थ्यशाली है। Amen. Amen. Either to give you life. या तो ये वचन आपको जीवन दे सकता है। No, no, not वचन, tongue. या तो ये जबान आपको जीवन दे सकती है। Or death. या मृत्यु दे सकती है। Amen. Amen. Such a small part. छोटा सदस्य है। And we have totally neglected it. पर फिर भी हम उसे नजरअंदाज करते हैं। We have never seen these words, or we have even not even what you call thought about this. हमने इस वचन के बारे में कभी सोचा ही नहीं है। So it's my desire. तो ये मेरी इच्छा है। To teach you about the tongue. कि आपको ज़बान के बारे में सिखाऊं। You have so much power in you. आपके अंदर इतना सामर्थ्य है। But if you don't know. पर यदि आप ये नहीं जानते हैं। Either you'll misuse it. या तो आप इसका गलत इस्तेमाल करेंगे। And bring destruction, और अपने ही जीवन में विनाश, or use it properly, या तो आप इसका सही इस्तेमाल करेंगे, to bring life and blessing, ताकि आप जीवन में आशीर्वाद लेकर आएं. Amen. Amen. You have in you. ये सभी बातें आपके अंदर हैं. You know, any weapon, you must know how to handle it. और जो भी हथियार आपको दिया गया है, जरूरी है कि हम जाने उसका इस्तेमाल कैसे करना है. हाँ, if you don't know to handle it, यदि आप उसका इस्तेमाल करना नहीं जानते हैं. Suppose we don't, someone doesn't know to handle, the military person doesn't know to handle the bomb or the it will kill him. See, you must know these are powerful weapons. Amen. You must know it. If you don't know it, it will bring destruction in your own life. Many are praying, but that neglecting this area. Tongue, according to the Bible, is a small part. Small part. It's kept inside the cage. This teeth is a cage. संभाल के रखा है ताकि हम मिसयूज न करें या यूज बराबर करें. Till you learn about the tongue, don't use it. जब तक आप ज़बान के बारे में सीखते नहीं, इसका इस्तेमाल भी मत कीजिए. Amen. Amen. Proverbs 18:21. नीति वचन 18:22. Just stop and think here. और ये पढ़कर थोड़ी देर सोचिए. What the Lord is saying. कि प्रभु यहाँ पर क्या कह रहे हैं. He is saying. प्रभु कह रहे हैं. That we have power in your tongue. कि हमारे ज़बान में सामर्थ्य है. Now, tongue doesn't refer to this organ. और ज़बान का मतलब ये नहीं है कि ये शारीरिक. It speaks about the words we speak. जो शब्द हम इस ज़बान से बोलते हैं उसके बारे में लिखा गया है. Amen. Amen. So there is power. तो उसमें सामर्थ्य है. There is power. उसमें सामर्थ्य है. Know this well. ये बात अच्छे से जानिए. Never say I don't have power. कभी मत सोचिए कि मेरे पास सामर्थ्य नहीं है. You have power. आपके पास सामर्थ्य है. In the words that you speak. जो शब्द आप बोलते हैं उसमें बहुत ज़्यादा सामर्थ्य है. Amen. God is saying. यदि परमेश्वर ये बात कह रहे हैं. The world doesn't know this. दुनिया ये बात नहीं जानती है. But God who created our tongue is saying that. पर परमेश्वर जिसने हमारी ज़बान को रचा है वो कह रहा है कि तुम्हारी ज़बान में सामर्थ्य है. So our tongue refers to verbal words that we speak. तो हमारे ज़बान का मतलब है ऐसे शब्द जो हम अपने मुंह से बोलते हैं. That means the power is in our words. इसका मतलब है कि ये जो शक्ति है वो हमारे शब्दों में है. The words we speak to ourselves, जो शब्द हम खुद के बारे में बोलते हैं, or to others, या दूसरों से कहते हैं. Amen. Amen. You know, many use the words to speak against someone else. और बहुत से लोग हैं जो ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं ताकि दूसरों की बुराई करें. Because they think दूसरे का बुराई करेगा तो मेरा कुछ नहीं होगा. नहीं, you will be worse than the one whom you are hurting. जिसके बारे में आप बोल रहे हैं उससे ज़्यादा नुकसान आपका होगा. Remember this. ये हमेशा याद रखिए. Because you are responsible. क्योंकि आप जिम्मेदार हैं. No, once you know the power of the tongue. एक बार जब आप जान लेंगे कि ज़बान में. God is telling you will be held responsible. तो फिर परमेश्वर कहता है आप तुम जिम्मेदार ठहराए जाओगे. Amen. Amen. अगर गवर्नमेंट गन देता है अथॉरिटी लोगों को, they are responsible. तो वो जिम्मेदार हो जाते हैं. Amen. Amen. Because there is power. क्योंकि उनके पास अब ताकत है. For destruction, for anything. कि वो नाश कर सके या किसी भी तरह से उसका इस्तेमाल so, कर सके. We become responsible. तो फिर अब हम जिम्मेदार ठहराए जाते हैं. Amen. Amen. You know, that is why, you know, let me read, we'll go, but let me read this.
That is why in James 3:1 it says, और इसीलिए याकूब 1 में लिखा है, though I'll teach you in depth, let not many be teachers. याकूब 3:1 में लिखा है कि बहुत सारे उपदेशक ना बने. Look at this. It's better you're not a teacher. और यहाँ पे लिखा है कि अच्छा होगा कि आप उपदेशक ना बने. If you don't know the power of the tongue. यदि आपको अपनी ज़बान का सामर्थ्य नहीं पता है. Hello. Many want to become teachers and preachers. बहुत से लोग प्रचारक बनना चाहते हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं. But look what the Lord is saying. पर देखिए प्रभु यहाँ पर क्या कह रहा है. Now, though I'll teach you more deeper. इसके बारे में और गहराई से सिखाऊंगा. He's not saying that you don't become a teacher. No. और यहाँ पे ऐसा नहीं लिखा है कि कोई भी उपदेशक ना बने. He's showing you that teachers are responsible people. और यहाँ पे आगे लिखा है कि जो उपदेशक है, जो वचन के शिक्षक है, वो बहुत ही जिम्मेदारी रखने वाले. Because you're going to use your speech. क्योंकि आप अपने शब्दों का इस्तेमाल. You're going to use your words. आप अपने वचन का इस्तेमाल करेंगे. Are you understanding this? Hello. If you are not a teacher, it's okay. यदि आप उपदेशक नहीं हैं तो ठीक है. Provided you know the power of your tongue. पर जरूरी है कि हम ये जान लें कि हमारी ज़बान में कितना सामर्थ्य है. You know, James said this. और याकूब ने ये बात कही. Because those times, many were coming and teaching. क्योंकि उन दिनों में बहुत से लोग आकर वचन की शिक्षा देते थे. God is not against it. परमेश्वर इस बात के विरोध में नहीं है. In fact, the word of God has to be shared. इसके बजाय अच्छा है कि प्रभु का वचन हम दूसरों को बताएं. Amen. Amen. God is not against that. प्रभु इस बात के विरोध में नहीं But है. But you must know that a teacher holds the greatest responsibility. पर आपको ये भी अच्छे से जानना चाहिए कि जो वचन का शिक्षक है उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है. Amen. Amen. If they don't know this, यदि वो ये बात ना जाने, then they'll be destroying many people's lives. तो वो बहुत से लोगों को बर्बाद के जीवन को बर्बाद कर देंगे. And their own. और अपने जीवन को भी बर्बाद कर देंगे. Hello. Does a teacher know this? क्या? People think no. God wants me to be a teacher. लोगों को लगता है हाँ कि प्रभु सिर्फ चाहता है कि मैं जाकर शिक्षक बनूं, प्रभु के वचन को सिखाऊं. वो half knowledge है. वो आधा ज्ञान है. Here it Holy Spirit inspired James to write. और यहाँ पे पवित्र आत्मा ने याकूब को प्रेरित किया लिखने के लिए. Not many be teachers. कि तुम में से बहुत से लोग उपदेशक या वचन के शिक्षक ना बने. Because a teacher will be judged more strictly. क्योंकि जो उपदेशक है उसका और सख्ताई से न्याय होगा. Hello. We must get this right first. और ये सबसे पहले अच्छे से समझिए. You must know about your tongue. आप अपने ज़बान के बारे में पहले अच्छे से जानिए. The one who preaches holds a great responsibility. जो प्रचार करता है उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है. Amen. Amen. Because he might use the power for life or death. क्योंकि वो अपने वचन के सामर्थ का इस्तेमाल जीवन या मृत्यु के लिए कर सकता है. Amen. Amen. So that applies to those who hear the word too. इसीलिए ये बात उनके लिए भी लागू होती है जो प्रभु का वचन सुनते हैं. If you are hearing from those who don't know this. यदि आप उन लोगों से सुन रहे हैं जिन्हें ये बात नहीं पता है. Then you need to be careful what you are receiving. इसलिए आपको बहुत सावधान होना चाहिए कि आप किन बातों को अपना रहे हैं. The word or the speech or the tongue brings in power. क्योंकि जो शब्द हम सुनते हैं, जो बातें हम सुनते हैं, वो हमारे अंदर सामर्थ लाता है. It is either godly power. चाहे वो दैविक सामर्थ हो. Or demonic power. या शैतानी सामर्थ हो. Amen. Amen. Hello, are you seeing this? क्या आप ये देख रहे हैं? Okay. Though I'll go one verse by verse there, I'll teach एक-एक वचन लेकर मैं आपको सिखाऊंगा. But before the little introduction I'm giving और you. और इसके पहले मैं थोड़े में आपको समझा रहा हूँ इसके बारे this में. This message could be lengthy. और ये संदेश बहुत बड़ा हो सकता but है. But this is very important. पर ये बहुत ही सामर्थ्यशाली है. More than anything else, we use our tongue. किसी और चीज़ से बढ़कर हम अपनी ज़बान का इस्तेमाल करते हैं. Amen. Amen. Because it's so easy. क्योंकि बोलना बहुत आसान है. Hello. To use our tongue is the easiest. हमारी ज़बान का इस्तेमाल करना बहुत आसान है. There's no restrictions. और वहाँ पे कोई पाबंदी ही नहीं है. Amen. Amen. See, to use your hand to do violence, you will think. यदि आपको हाथ से किसी की हत्या करनी है या हिंसा करना है, तो फिर आप सोचेंगे. Because whether that person is strong or you are strong, and all those things come. जब आप झगड़ा करेंगे, तो आपके मन में आएगा कि सामने वाला ज़्यादा ताकतवर होगा तो. But
Using the tongue is the easiest. पर ज़बान का इस्तेमाल करना तो बहुत आसान है. Even a sick person lying on the bed dying also will use the tongue in a negative way. एक बीमार व्यक्ति जो मरने पर रहेगा वो भी बैठे-बैठे शब्दों का इस्तेमाल कर सकता है. उसको ताकत नहीं उठने का, मारने का, मर टंग यूज करता है ऐसा. Isn't it? सही है. तुम सामने भी नहीं रहेगा ना, वो टंग का इस्तेमाल करेगा. तुम दूसरा कंट्री में क्यों ना हो, इधर से तुम गाली देगा उसको. Isn't it? सही है. हेलो, सी इज द सेम एज फिजिकल एक्ट. इज द सेम. और ये मानो ऐसा ही है कि आप शारीरिक तौर से कोई काम कर रहे हैं. I will show you from the Bible. और मैं बाइबल से आपको दिखाऊंगा. It's like a arrow. और ये एक तीर की तरह है. तुम नजदीक जाने की जरूरत नहीं है, दूर से छुप के एरो छोड़ सकता है उसके ऊपर, मार सकता है उसको. हेलो, यू नो द टंग इज वर्स देन एनीथिंग. और सबसे जो बदतर है वो है हमारी ज़बान. If it had no power, यदि उसमें सामर्थ नहीं होता, then कुछ नहीं होता, तो फिर कुछ नहीं हो सकता. But if God is saying, पर परमेश्वर क्या कह रहे हैं? There is power, कि ज़बान में सामर्थ and है, not only to bring life, केवल जीवन देने का ही सामर्थ to नहीं, kill, पर मारने का सामर्थ भी है. A person who kills by a sword, और एक व्यक्ति जो तलवार से मारता and है, a person who kills by the tongue, और एक ऐसा व्यक्ति जो शब्दों से लोगों को मारता है, वो एक समान है. Amen. Amen. The words that we speak, which is contrary to God's word, the devil use that as a sword to kill. जब भी हम वचन के विरोध वाले शब्द बोलते हैं, तो शैतान उन शब्दों का इस्तेमाल तलवार की तरह करता है दूसरों को मारने के लिए. Now, don't misuse it. इसका गलत इस्तेमाल मत कीजिए. Thinking, अरे, if I can kill someone, I'll use it. तो ऐसे मत सोचिए कि हाँ, मुझे पता चल गया है, तो मैं अपने शब्दों से किसी को मारूंगा. But I told you. पर मैंने आपसे कहा है. The one who speaks by the tongue negative. Is worse than the one to whom he speaks. और जिसके बारे में आप बोलते हैं, उससे ज़्यादा आपका बुरा हाल होगा. It affects you first. उसका गलत प्रभाव आप पर ज़्यादा आएगा. Because God has put that under your responsibility. क्योंकि ये सभी बातों की ज़िम्मेदारी अब आपके हाथों में है. By the words, you will be condemned. By the words, you will be justified. आपके ही शब्दों से आप धर्मी ठहराए जाएंगे और आपके ही शब्दों से आप दंडित ठहराए जाएंगे. Amen. Amen. Even the Lord said. और प्रभु ने कहा है. Don't use idle words. कि बेकार के शब्द मत बोलो. Idle words are unproductive. और बेकार के शब्द मतलब जो किसी के फायदे के नहीं हैं. Many times we use such words. और बहुत सी बार हम ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं. I'm dying to see my child. और वो कहते हैं कि मैं मेरे बेटे को देखने के लिए मर रहा हूँ. Now they don't mean it. और वो बोलना ऐसा नहीं चाहते हैं. But they want to show how much I love my child. पर फिर भी वो ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करके बताना चाहते हैं कि मैं अपने बेटे से कितना प्यार करता हूँ. So what they are speaking is idle. They don't mean it, but yet they speak. और वो जो बोल रहे हैं, वो तो खोखले शब्द हैं, क्योंकि वो समझकर नहीं बोलते हैं. If they keep on using such idle words, यदि ऐसे ही बेकार शब्दों का इस्तेमाल वो करते जाएं, a time will come, their heart will become numb, and in the future, when they speak. They'll not believe that it'll come to pass. तो एक ऐसा समय आएगा कि बोल-बोलकर उनका मन इतना सुन्न पड़ जाएगा कि भविष्य में जब ये सभी बातें होकर रहेंगी और उन्हें पता भी नहीं चलेगा. They'll not believe. Suppose they say, God has blessed me. They'll not believe. और मान लीजिए कि आगे चलकर वो कहते भी हैं कि प्रभु ने मुझे आशीर्वादित किया है, तो वो अपने ही शब्दों पर विश्वास नहीं करेंगे. Because they're speaking, they're kept on speaking idle words. क्योंकि वो इतने सारे बेकार शब्द भी बोल रहे हैं. They didn't believe in their own words. उन्होंने अपने शब्दों पे तब विश्वास नहीं किया. Amen. See, if they say I'm dying to see my child, they don't mean that they want to die. और यदि वो कहते हैं कि मैं अपने बेटे को देखने के लिए मरा जा रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि वो मरना चाहते हैं. So they're not believing in their own words. तो इसका मतलब है कि वो अपने शब्दों पे ही विश्वास नहीं करते. A time will come. तो फिर एक ऐसा भी समय आएगा. When they speak the word of God, जब वो प्रभु का वचन में बोले, they'll not believe, it will come to pass and it won't come to pass. तब वो अपने ही शब्दों पर विश्वास नहीं कर पाएंगे कि जो मैंने कहा है वो होकर रहेगा. Hello, are you understanding this? क्या आपको ये समझ में आ रहा है? Let us not copy the way of the world. और दुनिया के तौर तरीकों को मत अपनाइए. Okay, let's go a little further. आइए आगे बढ़ें. You know the words are so powerful. We have seen many incidents in the Bible. और हमने बाइबल में भी देखे हैं कितनी सारी घटनाएं हैं जो बताती हैं कि शब्द बहुत ही सामर्थ्यशाली हैं. When there was a storm. जब तूफान आया. When Jesus was going with the disciples. जब यीशु अपने चेलों के साथ जा रहा था. He used his word. तो उसने अपने शब्द का इस्तेमाल किया. Now, the moment we say that, many Christians say, वो तो प्रभु था.
That's the first thing they say. सबसे पहली बात लोग यही कहते हैं. He didn't speak as Prabhu, he spoke as a righteous man. पर जब प्रभु ने उस तूफान को धमकाया तो एक प्रभु के नाते नहीं धमकाया पर एक धार्मिक व्यक्ति के नाते धमकाया. Amen. Amen. He spoke as a righteous man. वो धार्मिक व्यक्ति के नाते उसने वो तूफान को धमकाया. That's why he told his disciples. इसलिए यीशु ने अपने चेलों से कहा. He expected them to do the same. यीशु ने अपेक्षा की कि वो भी ऐसा करते. If he did it as God, और यदि वो प्रभु होकर ये करता, how can he expect his disciples to do the same? तो फिर वो अपेक्षा नहीं करता कि मेरे चेले भी ऐसे काम करें. Amen. Amen. Didn't Jesus say? क्या यीशु ने नहीं कहा? You will do the same that I did. कि जो मैंने किया है तुम वैसे ही काम करोगे. If he did as God, यदि वो प्रभु के नाते करता, then how would he tell us? तो फिर प्रभु हमसे क्यों कह रहे हैं हम then भी करें? We have to be God. तो फिर हमें प्रभु बनना पड़ेगा. Hello. He did as a righteous man. और धार्मिक व्यक्ति के नाते प्रभु ने ये किया. That's why he's telling us. इसलिए वो हमसे कह रहे हैं. You will do the same that I did. कि जो मैंने किया तुम भी वो करोगे. And he's saying you will do greater than me. और प्रभु कहता है कि तुम मुझसे बढ़कर काम करोगे. If he did that as God, that means we are greater than him. यदि प्रभु होकर यीशु वो काम कर रहा था तो इसका मतलब है तो हम उससे we are greater than God. हम परमेश्वर से बढ़कर हो जाएंगे. Hello. See, I'm making many things clear. और बहुत सी चीजें मैं आपको साफ-साफ बता रहा हूँ. Because unless things are clear, you'll not have faith to believe. क्योंकि जब तक ये बातें साफ रीति से हमें समझ में नहीं आएंगी, तब तक हमारे मन में विश्वास भी there'll नहीं आएगा. There'll be some doubt, there'll be some restrictions and hindrances. फिर कोई ना कोई पाबंदियाँ होगी, कोई ना कोई शंक की गुंजाइश होगी. To believing. ताकि हम विश्वास न कर पाएं. So Jesus used just one word, peace. तो यीशु ने केवल एक ही शब्द का इस्तेमाल किया, शांत हो जाओ. Showing there is power in our words. ये दिखा रहे थे कि हमारे शब्दों में सामर्थ्य है. But we have not seen it that way. पर हमने उस तरीके से नहीं देखा है. हम लोग story form ले आए. Jesus बोला stop करो, stop करो, praise God, hallelujah. You know that is just top you are seeing. और ये तो ऊपरी बातें आप देख रहे हैं. You must let Holy Spirit intervene and show you what He wants. You to know. पवित्र आत्मा को अनुमति दीजिए कि वो आपको अंदर की बातें गहरी बातें दिखाए कि इसका मतलब क्या है. Amen. Amen. Today many can teach and preach. अब आज बहुत से लोग प्रचार कर सकते हैं, सिखा सकते हैं. But unless they know the importance of tongue. पर जब तक उन्हें ज़बान के सामर्थ का पता नहीं है. See, if you read in James, you see how much defilement the tongue can bring. और यदि आप आगे पढ़े याकूब में तो आप देख सकते हैं कि ज़बान से कितनी दुष्टता फैल सकती है. James speaks of tongue as a tiny spark. और यहाँ पर जो fire. याकूब है वो कहता है कि हमारी जो ज़बान है वो छोटी चिंगारी की तरह है. A world of iniquity. और वहाँ पर बहुत ज़्यादा अधर्म है. Look at this. You read James 3:6. आप पढ़िए याकूब 3:6 में. Tongue is like a fire. और वो कहता है कि हमारी ज़बान एक आग है. It can burn the whole jungle. और वो कहता है कि पूरे जंगल को वो आग लगा सकती है. आग लगा सकता है. तुम जिस मंच पे खड़ा है, अगर तुम मंच बड़ा है, and if you don't know the value of the tongue, यदि आपको फिर अपने शब्दों का सामर्थ्य नहीं पता है, you can do much harm in a large scale. तो बहुत बड़ी तादाद के लोगों में आप बर्बादी ला सकते हैं. You know, it says here. The world of iniquity. और यहाँ पे लिखा है कि अधर्म का एक लोक है. And if you read James 3, और यदि आप पढ़े याकूब 3, it says every beast, every thing, every creature can be tamed, not your tongue. और यहाँ पे लिखा है कि हर जानवर पर, हर पशु पर हम अपना राज चला सकते हैं, पर ज़बान पर हम रोक नहीं लगा सकते. And it says, if anyone can bridle their tongue. They are a perfect man. और वहाँ पे लिखा है कि जो अपनी ज़बान पर लगाम लगाना सीख जाए, तो वो बहुत ही बुद्धिमान है. Hello, see, that's the main thing. और ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है. That's the main thing. और ये सबसे महत्वपूर्ण बात है. If you can bridle your tongue, यदि आप अपनी ज़बान को रोकना सीख जाएं, you'll take care of your whole body. तो फिर आप अपने पूरे शरीर का ध्यान रख सकते हैं. Amen. Amen. This is the main switch. और ये सबसे महत्वपूर्ण बटन है. घर में बटन है ना, मेन स्विच. एक में तुम्हारा फ्रिज चलता है, दूसरा में एसी चलता है, मिक्सर वर्क्स, अदर थिंग्स वर्क, फैन वर्क, लाइट वर्क्स, इजंट इट? आपका मिक्सर, फैन, लाइट सभी वो मेन स्विच की वजह से चलता है. व्हेन यू वांट टू गो आउट, जब आप बाहर जाना चाहते हैं, यू जस्ट पुट ऑन द मेन स्विच. तो हम सिर्फ मेन स्विच को बंद कर देते हैं, बाकी सब ऑफ. हेलो, इजंट इट? सही है. एक एक पार्ट को बंद करने की जरूरत नहीं है. You take control of your tongue.
You take control of your entire senses of your body. जब आप अपनी ज़बान पर रोक लगाते हैं, तो आप अपने पूरे शरीर पर लगाम लगा सकते हैं. In the negative. नकारात्मक. If you don't bridle your tongue. यदि आप अपनी ज़बान पर रोक नहीं लगाते. It can destroy your whole self. तो आप खुद को बर्बाद कर सकते हैं. Amen. Amen. You know, there's so much spoken about the tongue. और ज़बान के बारे में इतना कुछ बोला गया है. But we have not realized. पर हमने इस बात का एहसास नहीं रखा है. And that's why James says very clearly. और इसलिए याकूब बहुत ही स्पष्ट रीति से कहता है. Not let not many become teachers. तो सभी लोग उपदेशक ना बने. If you don't know the meaning of the tongue or the power of the tongue. यदि तुम अपने शब्दों का सामर्थ्य नहीं जानते हो. You know there are many who can fight at home. और बहुत से लोग हैं जो घर में झगड़ा करते हैं. उल्टा सुल्टा बात करते हैं और इधर आके टीच एंड प्रीच भी करते हैं. Is it? That's what James says. इसलिए याकूब कहता है. Let not many become teachers. कि तुम में से बहुत से लोग उपदेशक ना बने. Because they don't know how many lives they are destroying. क्योंकि वो नहीं जानते हैं कि अपने ही संदेश के द्वारा वो कितने जीवन को बर्बाद कर रहे हैं. If they have been storing all the defilement things in their soul. यदि ये सभी दूषित बातें वो अपने प्राणों में भर रहे हैं. In their heart. अपने मन में रख रहे हैं. And they don't know. और वो नहीं जानते हैं. They are bringing it through speech. कि ये सभी बातों को शब्दों के द्वारा वो बाहर लाते हैं. And defiling you. और दूसरों को भी दूषित कर रहे हैं. Let me show you, because you may think what I'm saying. In 3:6 it says. और 3:6 में लिखा है. It defiles the whole body. कि ये पूरे शरीर को दूषित करती है. Hello. If it can defile you, can it not defile others? यदि आपके शब्द आपको दूषित कर सकते हैं, तो क्या दूसरों को नहीं कर सकते? People's bash and trash by words. और लोग शब्दों से दूसरों की बुराई करते हैं, झगड़ा करते हैं. And then speak, preach and teach. और फिर सिखाते हैं, प्रचार करते हैं वचन का. You are receiving defilement. आप दूषित पढ़ने को स्वीकार रहे हैं. Amen. Amen. Hello. Today anyone gets up to teach, okay. आज कोई भी आकर प्रचार करता है. But do they know how much responsible they are? पर क्या वो जानते हैं कि वो कितने जिम्मेदार हैं? Do they know the power of words? क्या वो जानते हैं कि उनके शब्दों में कितना सामर्थ्य है? Do they know that they can bring defilement? क्या वो जानते हैं कि वो अपने शब्दों से दूसरों को दूषित कर सकते हैं? Life or death? जीवन या मृत्यु दे सकते हैं? If you find someone bashing and thrashing to words? और देख आप जब देखते हैं किसी को कि शब्दों से दूसरों की बुराई करते हैं, गलत-गलत बातें बोलते हैं, गालियां देते हैं? You don't know. आप नहीं जानते हैं. And then they come and they will teach. और यहाँ पर चर्च में आकर वो वचन का प्रचार करते हैं. Now. Okay, we don't have that time. Okay, just 1 minute. और एक मिनट लूँगा. Then James tells us. और फिर याकूब हमसे कहता है. What can happen? कि क्या हो सकता है? With that kind of power that we have. जो सामर्थ हमारे पास है, उस सामर्थ से क्या हो सकता है? Amen. Amen. The power that we have. जो सामर्थ हमारे पास है. What will happen? उससे क्या हो सकता है? Life and death, that's the last part. जीवन और मृत्यु ये तो अंतिम बातें हैं. Amen. Amen. Life and death, these are the only two. जीवन यही तो दो हैं. Either it can bring life, it can bring death. या तो आपके शब्द दूसरों को जीवन दे सकते हैं. And in between all that. और उसके बीच में जो कुछ भी है. Are you seeing this? क्या आप ये देख रहे हैं? I am not offending those who are teaching and preaching. जो प्रचार कर रहे हैं, वचन सिखा रहे हैं, मैं उनको नाराज नहीं करना चाहता हूँ. But they must know these things. पर ये बातें भी उन्हें जानना चाहिए. Amen. Amen. They need to take care of their control their tongue. अपनी ज़बान पर वश लगाइए. You know, later on I'll show you. James uses different illustrations. और याकूब फिर अलग-अलग बातों का उदाहरण हमें देता है. And he teaches so beautifully. और बहुत ही अच्छे तरीके से हमें समझाता है. He speaks about a horse. और वो एक घोड़े के बारे में बताता है. He speaks about the ship. और वो एक जहाज के बारे में बताता है. See, he gives a very good illustration. और बहुत अच्छे-अच्छे उदाहरण हमें देता है. To make it easy. ताकि हम अच्छे से समझ पाएं. Amen. Amen. Okay, we'll continue next time. और अगली बार हम देखेंगे. So remember,
the greatest harm can be done by the tongue. तो हमेशा याद रखिए कि सबसे भारी नुकसान हमारे शब्दों से हो सकता है. Amen. Amen. तुम ताकत वाला हो या मत हो, तुम्हारा शब्द से तुम किसको भी बर्बाद कर सकता है और खुद भी बर्बाद हो जाओगे.